प्लॉट में हमारे पास ह्यूमिडिफायर आया है, ज़बरदस्त क्वालिटी का है, बहुत ही प्यारा डिज़ाइन में है और काफ़ी बड़े साइज़ में है। यहाँ से स्कैन ऑफ होती है, देखिए हमने इसको ऑलरेडी ऑन किया है। यहाँ से स्कैन ऑफ होती है और यहाँ पर जो है हमने इसकी टाइमर सेलेक्ट किया, देखिए आप चेक कर सकते हैं 8 मिनट तक जो है आप इसमें टाइमर सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है स्मोकिंग की स्पीड होती है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। इसका डिज़ाइन देख के पूरी बहुत ही प्यारा डिज़ाइन में है। और यहाँ पर जो है इसका लाइट ऑन हो जाता है, यहाँ से जो है इसकी स्मोकिंग शुरू हो जाता है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। अच्छा, इसके साथ जो है आपको रिमोट कंट्रोल भी मिल जाएगा, आप इसे जो है रिमोट से भी कंट्रोल कर सकते हैं। और इसी तरह इसके साथ जो है आपको यूज़र मैनुअल भी मिल जाएगा। इसी तरह पैकिंग में आया है। लिमिटेड पीसीस हमारे पास अवेलेबल है, जिसको भी चाहिए अभी ऑर्डर प्लेस करें और अपने लिए फ्री होम डिलीवरी मंगवाए।